अस्सलामुअलैकुम, मैं मोहसिन तुम देखने पे यूट्यूब चैनल सराइकी खान व्लॉग। अच्छा दोस्तों, तुम देखने पे तो पिछो वात एक दफा बारिश थी है तो सारे कान वात जाते सैलाब आ गया। बारिश थी नहीं ना पहाड़ थे वो सारा रेड़ के पानी आ रहा जा सारी तंदी थे। तकरीबन रात 12 टाइम है जल्द पानी आया तो सामने पिछो देख ना ये यका हम सारे घर खलन ये जाके इसके अंदर वड़ने वाला पानी तकरीबन, लेकिन अल्लाह की पानी ना पिछो मट थी गया था ये पानी नहीं वड़ा अंदर। लेकिन अगर अगला पानी आया ना सही गालम पानी तो अंदर वड़ सकना है, हो ही नुकसान कर सकना है। ये एक तो चाह के एक जाते पानी पानी खिलाए इतने तकरीबन 2-3 फुट जाते आके पानी खिलो गए हूँ तो ये सारे कमांद खिलाए कमांदा ने बिच यका पानी खिलाए। ये कमांद हाले तलू तो है ना, लेकिन कमांद नहीं उत्ते 2-3 फुट पानी आया खिलाए। हालांकि ये मौसम शौसम कोई को पानी ना सौण वाले महीने ने विच आने गर्मियों वाले महीने विच पानी आना है। असल काम ता बनना है जो बारिश थी वे ना पहाड़ ते ता पानी ता आना है। इस दफा कल बात बारिश थी तकरीबन 7-8 बजे बारिश थी है ना तो पानी बात घमांग लगा है। तकरीबन 12 टाइम थे था। ये सामने जमीन पई है म्याली जमीन जी मैं वीडियो बनाई अगले दिहाड़े सिखलियां चाहिए थे तो मैं जुड़ा था भाई ज्यादा कुछ फसल शसल रहा, लेकिन बात पानी आ गया तकरीबन 2-3 महीना न सुखी पानी इसे कहूँ तक पानी पानी ज्यादा नजर आ पे। अच्छा चलो कोई गल नहीं, आ गया हूँ हमें यहाँ काम करने 2-3 घंटे काम करके वापस ले हाँ कम और जिम करो। A few moments later. अच्छा दोस्तों हूँ ना पहुंचे यहाँ दिल जाते थे आप अकेले खाना है इधर वाला है सामने दुकान है मेरी दुकान पे। हाँ वेले मांगे वाके जना हाँ कुछ वेने यहाँ कितने लाई पे 80 रुपये किलो 80 रुपये किलो चलो 80 रुपये किलो मौसम मजेदार बना। ओए मैं रेडी थी चाल पान मैं रेडी चाल पान मैं रेडी चल वीडियो बना। ए भाई साडा प्रोफेशनल व्लॉगर आई थे भाई रेडी चलाने वाला है उत्ते चढ़ बा भाई उत्ते विचारे खड़की चला ना अपना ला ला खड़के ते खड़का चढ़ बैठा ने ए मारा दर्शन का लाले छुट गया ने कोई नहीं जो का बेकुल भान दो यार मीठा मुंह मरे ना बंदा कह दी वाह वाह। अच्छा दोस्तों अकेले चले मांड के तो तुम खाली सारा बीच चेक करो आड़ों शाड़ों बाणे डाडा मजे ना तीन बना करे थे तकरीबन ना घंटे डेढ़ के बाद ना 12 जगह की जरा मोड़ा बना करे होना मेरे पे मान के मोबाइल में पैसे देने पैसे दे के वादा वजना जेब में। अच्छा दोस्तों इस ज्यादा मोबाइल खिंचा किस तरह से 3000 तक चमक रहा है 20,000 होने वाले सामने दुकान, लेकिन चाचा देखा हो तो आप है ही को ना देखो मालूमात घिने हाथ अच्छा दोस्तों पहले हूं मैंने पे जिम नहीं तो सामने मौसम चेक करो क्या कमाल ना मौसम बन गया, क्या कमाल ना सीना ना पे हूं बन की तरह तो कल मिल। अच्छा दोस्तों थैंक करना वीडियो एंड अगर तब सारी वीडियो चंगी लगी हो सारे चैनल को सब्सक्राइब करके नाल बेल आइकन ते क्लिक करके आल ते क्लिक कर ताकि मैं नई वीडियो जिस टाइम अपलोड करें तो आसानी नाल पहुंच सके।